वालेकुम। खांसी जो है ये बंदे के लिए कि अल्लाह की एक बहुत बड़ी नेमत भी है। ये बीमारी नहीं है, ये अल्लाह की एक नेमत भी है। वो मैं आपको इस वीडियो में तफसील के साथ बताता हूँ कि इसका बेनिफिट कितना है, इसका फ़ायदा क्या है, अल्लाह की ये नेमत कैसे है। पूरी वीडियो देखें, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। दोस्तों, मैं हूँ डॉक्टर हाफिज अब्दुस्तार अंजम। आप देख रहे हैं डॉक्टर हाफिज एएस क्लिनिक यूट्यूब चैनल। आज का जो मेरा मौजू है वो है व्हाट इज़ कफ, कफ ट्रीटमेंट, खांसी जो है वो किस वक्त ज़्यादा ख़तरनाक हो सकती है। इन चीज़ों को मैं सारी को डिटेल के साथ बताऊंगा। पूरी वीडियो देखें, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। दोस्तों, जो खांसी है वो कैसे आती है, क्यों होती है, इसका बेनिफिट क्या है। जब हमारे लंग्स के अंदर कोई डस्ट, मट्टी, कोई पोल्यूशन वगैरह, कोई धुआं वगैरह, स्मोक, फॉग, कोई ऐसी चीज़ चली जाती है तो जो हमारे एयरवेव होते हैं लंग्स के अंदर, उनमें इरिटेशन होती है। यानी उसके अंदर जो म्यूकस मेम्ब्रेन होती है, उसके ऊपर सीलिया होता है, वो हरकत करता है तो वो दिमाग में फोर्स जाती है। वो दिमाग फिर कमांड्स करता है कि इसको जोर से खांसो, यानी बाहर हवा निकालो, कि जो चीज उसके अंदर जर्रा जा चुका है वो बाहर निकल जाए। ये बेसिकली होती है खांसी। इसलिए ये अल्लाह की नेमत होती है। इसमें बलगम वगैरह भी हो सकती है। जब बलगम वो एयर वेव के अंदर आती है तो वहाँ इरिटेट होता है, जिसकी वजह से इर्तियाश पैदा होने की वजह से कमांड दिमाग की तरफ से आती है, जोर से खांसी आती है तो वो बाहर निकल जाती है। इसी तरह कोई भी चीज़ अगर खुदा न खास्ता ये सेंसेशन ना हो, जैसे बाद मरीजों के अंदर सेंसेशन, हसासियत ख़त्म हो जाती है, कमांड जो ब्रेन की होती हैं वो डिस्टर्ब हो जाती हैं, पैरालाइज हो जाती हैं, तो उस मरीज को या उसके लंग्स को क्या पता चलेगा कि मेरे अंदर क्या हो रहा है। मेरे अंदर कोई डस्ट आ गई है, कोई पोल्यूशन आ गई है, कोई स्मोक आ गई है, कोई धुआं वगैरह आ गया है, या कुछ स्पोटम, बलगम, ऐसी कोई चीज़ आ गई है जिसको मैंने निकालना है। ये इंतहाई ख़तरनाक हो जाएगा जब मामला पता नहीं चलेगा। आपने ऐसे ही करना है कि अगर 8 हफ्ते से ज़्यादा खांसी गुजरती है, फिर वो क्रॉनिक बन जाती है, फिर उसका इलाज करना चाहिए। अगर कुछ दिन आपको खांसी रहती है, वो ख़त्म हो जाती है, वो वक्ती किसी बैरूनी चीज़ के अंदर जाने की वजह से या अंदर बलगम पैदा हो जाने की वजह से, स्पुटम वगैरह जो होती है, उसके इखराज के लिए खांसी ने तो आना ही होता है। हाँ, अगर मरीज़ को एलर्जी है, अस्थमा है, थ्रोट में ड्राइनेस है, या नमूनिया हुआ है, उसको उसकी वजह से लंग्स इन्फेक्शन हो गया है, तो फिर अपने टेस्ट भी करवाने चाहिए और मेडिकेशन भी करनी चाहिए, अपनी ट्रीटमेंट भी करनी चाहिए। वो भी मैं आपको इसी वीडियो के अंदर बता दूंगा कि आपने होम्योपैथिक में कौन कौन सी मेडिसिन इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, ये तो हो गया कि अगर वो अक्यूट है, कुछ दिनों के लिए है, फिर आपने इसको रोकना नहीं है, खांसी को रोकना नहीं चाहिए, क्योंकि ये इसने बाहर हवा को ब्लो करना होता है। जब बाहर हवा जोर से, फोर्स से निकलेगी तो उसके साथ जो भी होगा, बलगम होगी या कोई और बैरूनी चीज होगी, वो बाहर निकल आएगी। अगर खुदा न खास्ता वायरल इन्फेक्शन है, जैसे आजकल ओमिक्रॉन चल रहा है या कोरोना वायरस है, उसकी वजह से खांसी रोकने को कहा जाता है, ताकि ये आगे ट्रांसमिटेड ना हो, आगे लोगों में ना फैले। इस वजह से खांसी रोकने को कहा जाता है, वरना खांसी नहीं रोकनी चाहिए। और खांसी का ट्रीटमेंट कैसे करनी है कि अगर ये 8 हफ्ते से ज़्यादा गुजर जाती है तो फिर आपको इसके बारे में तशवीश होनी चाहिए, फिर आपको इसके बारे में डायग्नोज करना चाहिए, फिर देखना चाहिए कि आया कि ये कोई नमोनिया इन्फेक्शन है, थ्रोट इन्फेक्शन है, या कोई और खुदा न खास्ता कुछ स्मोकर बंदा है, उसको कोई इन्फेक्शन हो गया है, कोई टीबी का मरीज हो सकता है, अस्थमा का हो सकता है, कोई एलर्जी हो सकती है। उन चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए आपने उसकी ट्रीटमेंट करनी है। अगर डायग्नोज हो जाता है खांसी आपकी
क्रॉनिक हो गई है, पुरानी हो गई है, फिर आपने ऐसे करना है कि अगर खुश्क खांसी आ रही है आपने बराई यूनिया 30 ताकत में लेनी है, सुबह दोपहर शाम इसके 3-3 कतरे मरीज को देना शुरू कर दें। अगर बलगम है, वो अंदर आवाज़ें आती हैं, सीटी बजती है, खटकती है, फिर आपने एंटीमोनियम टार्टारिकम 30 ताकत में लेनी है, वो भी आपने 3-3 कतरे सुबह दोपहर। ये दोनों मेडिसिन आप बरायूनिया और एंटीमोनियम टार्ट, ये दोनों इकट्ठी भी इस्तेमाल कर सकते हैं और अलहदा-अलहदा भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ आपने एपिकाक 200 ताकत में लेनी है सुबह शाम, चूँकि बाज़ दफ़ा खांसी आती है, उसके साथ वॉमिटिंग वगैरह, मतली वगैरह, कै वगैरह, दिल ख़राब होना शुरू हो जाता है, तो फिर आपने एपिकाक 200 ताकत में लेनी है, सुबह शाम 5-5 कतरे इसके लेने शुरू कर देने हैं। मेरी वीडियो पसंद आए इसको लाइक करें, दोस्तों रिश्तेदारों में शेयर ज़रूर करें, बेल आइकन को प्रेस करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अपना ख्याल रखें, स्नेक प्रैक्टिस, स्टे हैप्पी, स्टे हेल्थी। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।